4 दिन से लगातार पानी बरस रहो। निवाड़ी में पानी बरसो, पीथीपुर में पानी बरसो, बलुआ सागर में पानी बरसो, टीकमगढ़ में पानी बरसो, और तो और अपने झांसी में भी पानी बरसो, लेकिन हमारे गांव रामपुरा में पानी नहीं बरसो। हमारे ते गदा बरसे गदा। और अगर आपको भरोसा ना हो तो जा वीडियो देख लो।